I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading. हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू ए न्यू ब्लॉग। आशा करें आपण मैंने बहुत बढ़िया थे। आज आम जाऊँ सांग मैंने मिसिक तिखाली डैम, तो चलतु देखा तिखाली डैम। लेट्स गो। ये हूँ निवेदिता, ये आम पूरी पिला। देखो फ्रेंड्स, यहाँ आम गाड़ी, यही आमर यहाँ हूँ रेंज ऑफिस। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And तो फ्रेंड्स, आ ऊपर जाएंगे सब फोटो उठाउछंती समस्ते। देखो तो फ्रेंड्स, सुंदर लोकेशन। देखो तो चढ़ी सब उड़ुछंती।
तो फ्रेंड्स आज ब्लॉग टी बहुत छोट ब्लॉग टी होती बड़ ब्लॉग किसी करहलानी कहीं आमको ओएनजीसी एसोसिएशन सब मेंबर माने वेलकम कले आम सहित माने गोटे मीटअप टाइप रहा तो से सब टाइम पड़ेगा आ ब्लॉग टी किसी करहलानी कारण इवनिंग हो जाता तो राति हो गला तापर आम रेस्टोरेंट गलु तो से किसी डिनर करके एबे आसी रूम रे पहुँचलु। तो जदि आपको वीडियो भल लगी आप आगू एमती किसी वीडियो देखा चाहते तो निश्चिंत कमेंट रे जनइबे। आपण मोर प्रीवियस वीडियो को एत सारा लव और सपोर्ट देले से थैंक यू सो मच। आपन जदि एमती ही भल पाइबा देबे तो निश्चिंत आगू को बहुत बहुत भल ब्लॉग आनिबी। जेहेतु मु खरियार रहिली तो खरियार प्रत्येकटी प्लेस टूरिस्ट प्लेस को एक्सप्लोर करी डेफिनेटली। तो तिखाली डैम विषय किसी माने आगुर किसी इनफॉरमेशन नथिला कि सेम सडन प्लान हो गला गोटे तो वीडियो भलसे किसी करहलानी मु डेफिनेटली आउ थे तिखाली डैम आसबी आ गोटे भलसे वीडियो करी। जदि आप एजाए वीडियो को देखिले ताले प्लीज वीडियो को लाइक करेंगे शेयर करेंगे आउ चैनल को निश्चित सब्सक्राइब करेंगे। रहुची टाटा गुड नाइट बाय।